अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। ਵੀਰੇ ਤੁਹਾਡੇ ਵੀਰੇ ਦਾ 13-14 ਹਜ਼ਾਰ ਰੁਪਏ ਚ ਸਰ ਗਿਆ। ਇਸਲਾਮਾਬਾਦ ਤੋਂ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ। ਹਾਏ ਤੇ ਤੁਹਾਡਾ ਵੀਰਾ उस झील ते जा रहा जिदा नाम मैंने भी नहीं हले तक आया, लेकिन वो झील सोशल मीडिया पे टिकटॉक पे फर्स्ट टाइम होगी। बहुत खूबसूरत झील है। अभी इस्लामाबाद आया हूँ। तुरी भाई का शुक्रिया कि उन्होंने पर्सनल टाइम निकाल के मेरे लिए इसको ठीक करवाया डीजे पाकिस्तान से। तो आपका भाई इसके साथ दोबारा गजब के शॉट लेने वाला है। अल्लाह हाफिज़।